हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मंत्रा। मैं हूं अनुज प्रधान, आपको होसन दोस्त। आज हम पीसी बिल्ड करने जा रहे हैं 50,000 के अंदर बेस्ट गेमिंग पीसी। वैसे ये हाई एंड गेम खेलने के लिए तो नहीं है, मीडियोकर गेम के लिए बेस्ट रहेगा। इससे अच्छा आपको मेरे ख्याल से बिल्ड नहीं मिल पाएगा, बहुत जल्दी चांसेस नहीं हो सकता है। थोड़ा हल्की फुल्की और छेड़छाड़ करने आपको इससे अच्छी बिल्ड मिल जाए तो प्लीज़ मुझे भी वो इन्फॉर्म करिएगा और कमेंट पे अगर आपको लगता है इससे अच्छी आप बिल्ड बना सकते हैं तो मुझे प्लीज़ सजेस्ट करिएगा और आपके मैं उस सजेशन पे भी वर्क करूंगा ज़रूर। तो हम अपने शेर बोले, टूर बोले, रास्ता बोले, सब कुछ स्टार्ट करते हैं अपने प्रोसेसर से। हमने इस मदरबोर्ड इस सिस्टम के लिए जो हमारे 50,000 के रेक है, इसलिए हमने मतलब प्रोसेसर सेलेक्ट किया है इंटेल का कोर i5 6500। जी हाँ, 6500, जो कि आपका 6th जेन प्रोसेसर है। जैसा कि आप सीरीज सुनते ही जान के होंगे, ये बेस क्लॉक है 3020 गीगाहर्ट्ज पे, जिसको आप ओवरक्लॉक कर सकते हैं 3000 नहीं, जो बेस क्लॉक है 3.20 गीगाहर्ट्ज पे, जिसको आप ओवरक्लॉक कर सकते हैं 3.80 गीगाहर्ट्ज तक, 80 गीगाहर्ट्ज तक, वो बहुत इजीली। और स्काईलिंक प्रोसेसर तो काफ़ी अच्छी आउटपुट देता है, काफ़ी अच्छी इसकी परफॉर्मेंस है। मैंने पहले चूज़ किया था इसके लिए 7500, मगर उसमें मुझे मज़ा नहीं आया। उसकी वजह से कॉस्ट भी हाई जा रही थी और परफॉर्मेंस मुझे हर चीज़ में लो करना पड़ा था इसकी प्राइसिंग की वजह से। तो इसलिए अब मैंने फाइनली चूज़ किया है हमारा i5 6500। 6th जेन प्रोसेसर है, काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है। तो अब जान लेते हैं इसके बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन कि क्या क्या इसकी खासियत है। जैसे कि मैंने बताया कि इसका बेस क्लॉक है 3.20 गीगाहर्ट्ज तक, जिसको आप ओवरक्लॉक कर सकते हैं 3.80 गीगाहर्ट्ज तक बहुत इजीली। इसकी कैश मेमोरी है 16 MB, कम है मगर भाई चला लो, काफ़ी है। आपको इसमें और क्या क्या मिलता है, इसकी बस स्पीड है 8 GTS, 8 गीगाबाइट पर सेकेंड तक की बस स्पीड प्रोवाइड करता है। और परफॉर्मेंस के नाम पे काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस है। प्राइसिंग भी इसकी बहुत ज़्यादा हाई नहीं है, इसकी प्राइसिंग अप्रॉक्स 15,999, अप्रॉक्स 16,000 राइट नाउ जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ इसके बारे में। हो सकता है फ्यूचर में इसकी प्राइस थोड़ी इंक्रीज़ करे डिक्रीज़ करे, तो वो एक्सपेक्टेशन है, उसके बारे में अभी कुछ नहीं बोल सकता क्योंकि GST वजह से काफ़ी सारी चीज़ों के प्राइजेस चेंज हो रहे हैं। तो प्लीज़ उसके लिए आप लोग मुझे कुछ मत बोलिएगा। मैं पहले बता दूँ, इस टाइम राइट नाउ जिस टाइम मैं वीडियो बना रहा हूँ तो हमारी पूरी सिस्टम की कीमत है अप्रॉक्स 50,422 ओनली। इसके सिवा कुछ और नहीं है। मगर इसमें पहले बता दूँ, कीबोर्ड एंड माउस और मॉनिटर एक्सक्लूडेड है। आप उस सबको इंक्लूड करते हैं तो आपको ये अप्रॉक्स 60,000 की लमसम पड़ जाएगा। उसके अंदर ही अप्रॉक्स 67,000 की लमसम आपको पूरी सेट रेडी मिल जाएगी। तो बस अभी CPU की बात कर रहा हूँ। तो आगे बढ़ते हैं हमारे मदरबोर्ड की तरफ। मदरबोर्ड के लिए मैंने इसमें गीगाबाइट का मदरबोर्ड चूज़ किया है, गीगाबाइट का GA-H101 नहीं, H110M S2 स्टॉक मदरबोर्ड है। काफ़ी अच्छा है, ये मिनी ATX मदरबोर्ड है, तो इसमें आपको हर चीज़ छोटा मिलेगा और कम मिलेगा। तो भाई प्राइस भी तो देखो, प्राइस के हिसाब से देखा जाए तो काफ़ी सही फीचर्स इसको और मुझे काफ़ी अच्छा लगा। ये मदरबोर्ड आपका 6th जेन और 7th जेन दोनों सपोर्ट करेगा बहुत आसानी से और बहुत आराम से। इसमें आपको ग्राफिक कार्ड के लिए एक ही PCI स्लॉट मिलेगा जो 3.0 होगा, *16 पे रन करेगा। अगर आप एक्सपेंशन की बात करें, एक्सपेंशन स्लॉट क्या क्या मिल रहे हैं, तो इसमें आपको 2 PCIe 2.0 मिलेगा, जो स्मॉल PCI स्लॉट्स होते थे वो मिलेगा। एक्स्ट्रा कुछ आपको अटैच करना हो तो आपको 4 SATA मिलेगा, 4 आपको USB 3.0 मिलेगी और 6 आपको USB 2.0 की कनेक्टिविटी का ऑप्शन मिलेगा, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। आप काफ़ी सारे वर्क एक साथ कनेक्ट कर सकते हैं, काफ़ी सारे PWD सब कुछ कनेक्ट करते। ट्रांसफ़र का मुझे इसीलिए अच्छा लगा, इसमें आपको डेटा ट्रांसफरिंग का कोई कमी नहीं मिलेगा। चिपसेट आपका 2 चैनल DDR4 बेस्ड है, मतलब आपको इसमें 2 रैम आप लगा सकते हैं एक टाइम पे, इससे ज़्यादा सपोर्ट नहीं करेगा। कि जैसे मैं बताया था ये आपका मिनी ATX है, तो इसमें आपको हर चीज़ कम मिलता है, इसलिए आप एक बार में 2 रैम ही लगा सकते हैं। 3 ईयर की वारंटी मिलेगी, 7th जेन तक सपोर्ट करेगा और काफ़ी अच्छी है। लाइट वेटेड नहीं बोल सकते, वेट इसका एवरेज है अप्रॉक्स 685 ग्राम्स इसका वेट है।
इसकी कंप्यूटर मेमोरी टाइप DDR3 HD रैम है और बेसिक है। मैं इसके लिए विंडोज़ रेफर करूँगा, विंडोज़ 10 आप यूज़ करें, काफ़ी अच्छा रहेगा। वैसे आप किसी शॉप पर जाएंगे, अगर आप शॉप से लेंगे तो वो लोग उससे भी आप बात करेंगे तो वो लोग आपको दिलवा देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। और आगे बढ़ते हैं, हमें किसके बारे में अब जानना है। प्रोसेसर हो गया, मदरबोर्ड हो गया, उसके बाद इंपॉर्टेंट आता है बेसिक चीज़ों में रैम। रैम के लिए मैंने HyperX का फ्यूरी ब्लैक 8 यूज़ किया है, काफ़ी अच्छा रैम है। इसकी बेस क्लॉक है आपका 2133 मेगाहर्ट्ज़, जो कि काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस देगी, तो आपको काफ़ी अच्छा बूस्ट मिलेगा। तो और क्या चाहिए यार, इस सिस्टम में आप बेसिक गेमिंग कर सकते हो, GTA 5 तक आप अल्ट्रा पे तो नहीं, हाई पे चला सकते हो इजीली। GTA 5 तक इसमें हाई पे चलेगा, और भी कई सारे गेम है, आउटलास्ट 2 ये सब इस पे हाई पे या मीडियम सेटिंग्स पे इजीली चलेंगी, लो सेटिंग्स पे जाने की ज़रूरत नहीं है। और इस रैम की और खासियत बता दें, कुछ और जानना है इस रैम के बारे में तो कोई खास चीज़ नहीं है। इसी परफॉर्मेंस से आपको काफ़ी अच्छी बूस्ट मिलेगी। इसको इस तरीके से डिज़ाइन किया गया, आपको परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी देती है और आपके वर्क की मैनेजमेंट भी काफ़ी ईजिली और काफ़ी अच्छे तरीके से करती है। वेट भी काफ़ी हल्का है, और इसके लिए मैंने एक स्लॉट यूज़ किया है, क्योंकि जैसे मैं बताया इसमें सिर्फ 2 स्लॉट्स के ऑप्शन है, तो 8 GB का मैंने एक स्लॉट यूज़ किया है बस। आप फ्यूचर में 8 GB एक और यूज़ कर सकते हैं, और उस मदरबोर्ड में आप 16 GB से ज़्यादा रैम यूज़ नहीं कर सकते, इसलिए मैं रेफर करूँगा एक 8 GB का भी ले लो, और फ्यूचर में आपको लगता है तो 4 GB तक आप इंक्रीज कर लो, काफ़ी है यार। बस इसके बाद हम बात करते हैं प्रोसेसर की, तो कर चुके हैं, CPU हो चुकी है, GPU कौन करेगा चच्चा तुम्हारा। तो GPU मैंने चुना है GTX 1050 2 GB OC, पता चल चुका ये सब मिनी वर्जन्स में आते हैं, रियल GTX 1050 नहीं है। रियल आप मतलब रियल क्या मतलब फुल वर्जन आप जाएंगे तो काफ़ी आपको कॉस्टली पड़ेगा, स्मॉल वर्जन है, सही है, काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस आपको दे देगी। अच्छी बात है, इसमें क्या क्या मिलता है, कितने पे बेस है, कितने पे क्या है, वो सब भी देख लेना चाहिए। इसमें आपको 640 कोर्स पे बेस्ड है, बेस क्लॉक है इसकी आपकी 1455 मेगाहर्ट्ज, जी 1455 मेगाहर्ट्ज इसकी बेस क्लॉक है, और बूस्ट क्लॉक है इसकी 1569 मेगाहर्ट्ज तक। जैसे बताया था नाम में OC है, मतलब आप इसको ओवरक्लॉक कर सकते हैं, ओवरक्लॉक में आपको अच्छी खासी बूस्ट दे देती है। 2 GB रैम है, 7.2 GHz पे बेस, 128 बिट के इसमें बस है, जो कि ठीक ठाक परफॉर्मेंस दे देगी। जी काफ़ी ठीक ठाक परफॉर्मेंस आपको दे देगी, और ठीक ठाक मतलब ये नहीं बिलो एवरेज वाला ठीक ठाक नहीं बोला, एवं एवरेज वाला ठीक ठाक बोला, मतलब हाई एंड तो आपको भूल जाओ, इसमें तो आपको हाई एंड नहीं मिल पाएगा। हाँ, कई सारे गेम आप अल्ट्रा पे भी रन कर सकते हो, कई सारे सॉफ्टवेयर वो कहेंगे। एडिटिंग में मुझे नहीं लगता इसमें आपको कोई प्रॉब्लम आएगा, एडिटिंग तो एकदम चौचक मक्खन वर्क करेगा। तो आप एक बार देखो, अच्छा लगे तो ज़रूर बताना। और कोई और बिल्ड आपको कुछ समझना है, ग्राफिक कार्ड आप थोड़ा चेंज भी कर सकते हैं, दूसरा वर्जन पे भी जा सकते हैं, और मुझे ये काफ़ी अच्छी लगी। हमने अभी स्टोरेज की बात नहीं की। स्टोरेज में देखो यार, मैं इसमें SSD और M.2 तो यूज़ कर नहीं पाऊंगा, क्योंकि इतना आपकी बजट नहीं है, इतना हमारे पास बजट नहीं है, तो इसलिए मैंने यूज़ किया है WD का ब्लू हार्ड डिस्क 1 TB का। 64 MB इसकी बफर साइज है, तो काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस ये भी देगी आपको। मैं हर जगह काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस बोलता हूँ, मगर काफ़ी अच्छी देती है तो काफ़ी अच्छी बोलता हूँ। मैं खुद अभी पर्सनली यही यूज़ कर रहा हूँ, और मुझे अभी तक कोई प्रॉब्लम इशू नहीं आया। इसमें आपको 1 TB की कैपेसिटी में आपको 900 के लमसम स्पेस खाली मिलती है, 980 या 972 GB के आसपास आपको खाली मिल जाएगी। बाकी इसकी 7200 RPM पे बेस्ड है ये, और खुदा न खास्ता बहुत अच्छा सिस्टम है। अगर अभी तक हम लोगों ने हर चीज़ बात कर लिया, CPU कूलर के बारे में कौन बात करेगा। CPU को कूल भी तो करना पड़ेगा, कि नहीं करोगे ऐसे, मतलब आग लगा दिए बस जलने दो उसको ना, ये करोगे ना, नहीं।
तो सीपीयू अगर हम इतना अच्छा यूज़ करें तो थोड़ा सा पैसे हमने कूलर पे भी बढ़ाया। हमारे सीपीयू कूलर की प्राइस में है अप्रॉक्स 2199 इसी टाइम राइट नाउ। टाइम हो रहा है अभी 6:17, 7 तारीख 5 तारीख 7वां महीना, हाँ 5 तारीख 7वां महीना 2017। जी हाँ भाई वह इस 2017 मैं सीपीयू कूलर में कूलर मास्टर का यूज़ किया है हाइपर 303, जबकि मैं भी कूलर मास्टर यूज़ कर रहा हूँ, मगर मैं इसे थोड़ा सा अपर वर्जन है क्योंकि मेरी भी रिक मैंने आपको बताया था i7 7700K पे बेस्ड है, तो सोच लो भैया पप्पा है सबका। तो इसलिए कूलर मुझे अच्छी यूज़ करनी थी। फ्यूचर में मैं कोशिश करूँगा कि लिक्विड कूलिंग यूज़ करूँ क्योंकि उससे काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस बूस्ट ले सकते हैं। चलो अभी आपकी बारे में बात करता हूँ। इसमें आप की क्या क्या मिलती है। फैन स्पीड है 800 to 2200 आरपीएम पे बेसिक फैन स्पीड है, और ये इंटेल के इस प्रोसेसर के साथ नहीं, इंटेल के कई सारे और वर्जन के साथ आप यूज़ कर सकते हैं, और साथ में AMD भी इस पे यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ बहुत ईजिली वर्क करेगा। 2 ईयर्स की वारंटी है इसकी। और कितने चैनल हैं इसमें, कितने पंप हैं? 6 पंप, जी हाँ 6 वो नोजल्स हैं इसमें, या कई लोग इसको 6 कहते हैं, कई लोग 3 कहते हैं, तो 3 भी बोल सकते हैं क्योंकि 3 ही नोजल्स हैं, वो टर्न होके आते हैं, तो वो 3 नोजल्स उसमें दिए हुए 3 पाइप हैं। कूलिंग ठीक ठाक दे देगी। और क्या, और कुछ जानना है? और हाँ LED भी लगी है ब्लू कलर की, काफ़ी अच्छी, काफ़ी सेक्सी लुक आती है, कसम से बहुत सेक्सी लगती है। मुझे ब्लू LED चाहिए था, मुझे ब्लू LED वाला मिला नहीं, मैंने रेड LED ले ली, तो कोई बात नहीं यार, चलता है, क्यों बच्चे की जान लेनी है। और कूलिंग जैसे मैंने बताया कि काफ़ी अच्छी आपकी सिस्टम कूल करेगा। इसके साथ ही आपको थर्मल कंपाउंड मिल जाएगा, तो आपको थर्मल कंपाउंड अलग से लेने की ज़रूरत नहीं है। तो आगे बढ़ते इतना सब कुछ हम लोग बना लिए, इसके डिब्बे के बारे में बात करते हैं, मतलब कैबिनेट में मैंने यूज़ किया सर्कल का गेमिंग कैबिनेट का लुक सही है, अच्छा है, फुल्ली ओपन है, तो इसमें कूलिंग की ज़्यादा कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और कैबिनेट मुझे सबसे अच्छी ये पसंद इसलिए है कि इसमें आपको इन बिल्ड 1, 2, 3, 4 फैंस नहीं 5 फैंस आपको इन बिल्ट मिलते हैं। मतलब कूलिंग की कोई चिंता नहीं, एक्स्ट्रा फैंस पे इन्वेस्टमेंट नहीं। जी हाँ, फैंस पे एक्स्ट्रा इन्वेस्टमेंट कोई नहीं आपको करने की जरूरत है। कूलिंग ही आपको काफ़ी अच्छी मिल जाएगी इंटरनल इसकी। अब बॉडी की बात कर लें तो इसमें माइक्रो ATX और मिनी मतलब क्या माइक्रो ATX और ATX मदरबोर्ड सपोर्ट करता है। फुल ATX मतलब बड़े मदरबोर्ड सपोर्ट नहीं करेंगे, तो कोई नहीं यार, चलता है। फ्रंट में आपको 2 3.0 आपको मिल जाएंगे कनेक्टिविटी के लिए, एक रीस्टार्ट, एक पावर बटन, ऑडियो माइक, ये सब तो बेसिक सब कोई प्रोवाइड करते हैं। इसमें आप लिक्विड कूलिंग भी अटैच कर सकते हैं फ्यूचर में अगर आप चाहें तो। इसमें ग्राफिक कार्ड अप्रॉक्स 400 mm तक का यूज़ कर जाएगा। उसके लिए हमारी ग्राफिक कार्ड जो हमने सेलेक्ट किया था वो इतना बड़ा नहीं है, तो आपको कोई चिंता की जरूरत नहीं है। वो अप्रॉक्स 350 mm की है, तो ईजिली आ जाएगी, बहुत आसानी से मक्खन की तरह से तो घुस जाएगी, तो इसकी चिंता ना करना। और क्या कहते हैं, कूलर 155 mm का होना चाहिए। कूलर भी हमारी बहुत ज़्यादा लंबी नहीं है, 155 के अंदर ही हैं, तो हमारी कूलर भी आ जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा अगेन। तो मतलब ये कैबिनेट काफ़ी अच्छा है, काफ़ी सेक्सी लुक है। मैं लुक के मामले में बहुत ज़्यादा सेक्सी नहीं बोलूँ, थोड़ी कॉम्प्रोमाइज़ की गई है, मगर वो भी तो देख लो, फैन से इतने सारे इंटरनल मिल रहे हैं। एक फ़ैन की कीमत होती है मार्केट में अप्रॉक्स 80 to 120 के लमसम। 1 फैन होते हैं 60 mm की, 120 mm की 1 फैन की अप्रॉक्स कीमत होती है 200 के लमसम पहुँच जाता है। जी हाँ, 150 200 शॉपकीपर पे कौन कैसा ले ले, कौन किसको कैसे काट पाता है, तो उसके लिए आप थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। बस जो था इतना ही है। काफ़ी मुझे अच्छी ये बिल्ड लग रही है अभी तक, क्योंकि क्या सब कुछ काफ़ी अच्छा यूज़ हुआ है। एक बार फिर से हर चीज़ रिकॉल कर लेते हैं विथ इस प्राइस। हम लोगों ने इसमें यूज़ किया है इंटेल का कोर i5, जो कि आपका 3.20 GHz पे बेस्ड है। इसकी प्राइसिंग अप्रॉक्स 15,999 रुपीज़।
मैंने रैम में यूज़ किया हाइपर एक्स का फ्यूरी ब्लैक 8GB, जिसकी आप क्लॉक स्पीड है 2133 मेगाहर्ट्ज और इसकी प्राइसिंग अप्रॉक्स 5285। हम लोग इसके लिए पावर सप्लाई की तो मैं बात करना ही भूल गया, अच्छा याद आया, नाइस। पावर सप्लाई में हमने क्या यूज़ किया है, जो कि सबसे बड़ा और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ था जो कि मैं भूल गया, बहुत बड़ी गलती हुई मेरे, सॉरी माफ़ करना। मैंने पावर सप्लाई में यूज़ किया कोर्सेरा का VS सीरीज़ का 450 VS का वोल्ट्स का पावर सप्लाई यूज़ किया है, बिकॉज पावर में कमी नहीं होनी चाहिए ऐसे ग्रिड के लिए, और पावर मेरे बेसिक रिक्वायरमेंट से मेरी पावर ज़्यादा ही मैंने दी है, क्योंकि हमेशा पावर सप्लाई बहुत ज़्यादा कम भी नहीं है, बहुत ज़्यादा हाई भी होना चाहिए। अगर आप 450 मेगा वोल्ट्स या पावर सप्लाई लेते हैं तो ईजिली 500 to 550 वोल्ट्स तक पावर सप्लाई झेल सकती है और पावर सप्लाई दे सकती है। तो इसलिए बहुत ज़्यादा पावर वोल्ट्स का पावर सप्लाई लेने की ज़रूरत नहीं है, कभी आपको इलेक्ट्रिसिटी की प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो 4500 वॉट्स, और आप इसको मैनुअली कैलकुलेट भी कर सकते हैं हर पार्ट को कितना कितना चाहिए, और आपको मैनुअली कैलकुलेट नहीं करें तो मैं आपको एक अपना वीडियोस दे दूंगा, आप उसको देख लीजिए, मैं लिंक दे दूंगा कहीं पे भी कि आप पावर सप्लाई कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। कुछ वेबसाइट्स हैं, उसमें आप अपनी सारी इन्फॉर्मेशन डालेंगे तो आप पावर सप्लाई कैलकुलेट कर पाएंगे। और इस पावर सप्लाई की प्राइसिंग है 3100, तो बहुत ज़्यादा कॉस्टली पावर सप्लाई नहीं है। और इसमें हम लोग जैसा बताया था, मैंने WD का ब्लू यूज़ किया है 1 TB हार्ड डिस्क, इसकी प्राइसिंग थी 4200। और इसमें हमने यूज़ किया था एयर कूलर मास्टर का हाइपर 103, जिसकी प्राइसिंग है 2199 इस टाइम पे राइट नाउ। ग्राफिक कार्ड में हम लोगों ने यूज़ किया था GTX Zotac का GTX 1050, 2 GB है, आपको OC है, ओवरक्लॉकेबल है। इसकी प्राइसिंग थी अप्रॉक्स 11,999, मतलब 12,000 की लमसम इसकी प्राइसिंग थी राइट नाउ। हर चीज़ राइट नाउ अभी मैं जब मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ उस टाइम की बता रहा हूँ। फ्यूचर में चेंज होता तो प्लीज़ आप लोग मुझे कुछ ना बोलिएगा, और अच्छी बिल्ड कर सकते तो प्लीज़ मुझे ज़रूर सजेस्ट करिएगा। और आपको अलग से कोई बिल्ड चाहिए जो आप चाहते हैं कि उसके ऊपर मैं बिल्ड बनाऊँ तो वो भी हमें सजेस्ट करिएगा, मैं ज़रूर बनाऊँगा। तो आगे बढ़ते हैं हमारा मदरबोर्ड की तरफ। मदरबोर्ड में मैंने यूज़ किया है गीगाबाइट का GA-H111M-S2, जिसकी प्राइसिंग अप्रॉक्स 4450, और हमने कैबिनेट में यूज़ किया है, भाई थक गया बोलते बोलते, हाँ रुक जाइए, कैबिनेट में यूज़ किया है आपका सर्कल का गेमिंग कैबिनेट CC820, जिसमें आपको 5 फैंस मिलते हैं, और इसकी प्राइसिंग है अप्रॉक्स 3214। तो बस इतनी थी, सबकी मैंने प्राइसिंग कंफर्म बता दी, और इसकी भी डाउनलोडिंग लिंक मैं आपको नीचे दे दूंगा। तो डाउनलोड भाई परचेजिंग क्या पता, इतनी लंबी वीडियो बनाना दिमाग सनक जाता है, और मेरी आदत है मैं 1 टेक में वीडियोस बनाता हूँ, बीच में गैप नहीं। गला सूख चुका है, बहुत भयंकर प्यास लगी है, अप्रॉक्स मोर देन 15 मिनट से ज़्यादा होने वाला है, मैं बोला जा रहा हूँ, थक चुका हूँ, पक गया हूँ, सॉरी। हाँ, तो बस इतना ही, हमारी स्टोरी होती है समाप्त। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय बाय सायनारा। और इन्फॉर्मेशन आप हमारी वेबसाइट जरूर विजिट करिएगा www.techimenta.com। मैं उस पर आपको बाकी इन्फॉर्मेशन दे दूंगा, आप जाइए देखिए, कुछ भी क्वेश्चन हो तो ज़रूर वहाँ पे कमेंट कर सकते हैं, और आप हमारे भी वीडियो के नीचे कमेंट करिए, मैं आपको रिप्लाई दूंगा। कोई भी कन्फ्यूज़न हो प्लीज़ पूछिए, मुझे अच्छा लगेगा, आपको भी अच्छा लगेगा, और सबको अच्छा लगेगा। बाय बाय। और कुछ नहीं ना, बी ट्यून्ड, टेक केयर, और सब्सक्राइब करना प्लीज़ ना भूलिएगा, इतना देर से बड़बड़ा रहा हूँ, कम से कम इस वीडियो से 5 सब्सक्राइबर तो बनते ही हैं यार। 20 मिनट का वीडियो, 5 सब्सक्राइबर्स, 2 घंटे से ज़्यादा की, मैं 2 घंटे क्या 4 से 5, 5 से 6 अप्रॉक्स 7-8 घंटे, सॉरी 3 घंटे होने वाले इस वीडियो के लिए मुझे, तो 3 घंटे की मेहनत, और अभी तो कितना बस लगा है, आगे एडिटिंग में लगा 4 घंटे ले लीजिए, 4 घंटे की मेहनत के लिए मुझे 4 से 5 सब्सक्राइबर्स तो बनते ही यार, प्लीज़ दे देना। और हाँ, लाइक करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। बी ट्यून्ड, टेक केयर, सायनारा, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोज़ में।